Welcome back, all the viewers, to our special podcast on this Sunday. On this Sunday afternoon, before we can begin the show, I have a small 10-second request that, for the first time, I'm asking people to in order to spread this message and have a larger audience who can be roped into this entire enterprise. Don't forget to actually send us your feedback, like and share. That's how it's done. Because I want more and more people onto this. And I believe that the day I started this entire podcast thing, I hope that someday at least it will reach to an audience which deserves it, honestly, without even having an iota of doubt about this thing, that commercialization is not entire thing. Still, I believe in that thing, but in order to widen the scope of this podcast, I request you to kindly share your feedback and also tell us that what are the improvisations that we can make over here. Today, I have got with me a very good friend of mine and also somebody who is outspoken on most of the issues, but then the most thing that actually made me to invite her on this podcast is that she is doing a multitasking at the human level, because she is an advocate, she is also a theater artist, she is a dancer, she is a writer. I mean, the bio that she has put on her Facebook bio is that made me seriously interested to call her up, and she accepted the invitation, and here she is. She is none other than Advocate Barkat Kaur Ratan, if I properly pronounced it. Yes. We'll be talking about different things in the entire 30-40 minute podcast. First of all, welcome to the podcast, Barkat. Thank you. I mean, obviously, it's an honor to have you here after just a short notice. Let's start with this thing. First things first is that tell us briefly about where you have studied and what is the qualification that you have got with you, and what are the things that you do normally, precisely in the introduction part of it. I did my schooling from Kendall Biscoe and Menonson. Till 10th standard, I was there. Uske baad, I went to Kotibagh High Secondary School in 11th and 12th, because I chose arts, humanities as my 11th, 12th subject. Uske baad, I went to Chandigarh. I did my BA LLB from Punjabi University, Patiala, but my college was in Chandigarh itself. And then I came back here. I started practicing in Srinagar Court. And then in between only, I did my master's in criminology from Himachal Pradesh. I did it from IEC University. That's it. And from past 3.5 years, I'm working in Srinagar Court. Most of the people get confused with this thing that is Barkat, because you are a social media celebrity down the line, if I properly mention you in the right words. Tell us more about this thing that you are an advocate. How does it work? I mean, being a celebrity, being an artist, being a, somebody who writes, also dances at simultaneously, and then also has this thing to her credit is that she's a practicing lawyer. I mean, how is it possible? Actually, I don't know myself how I manage all this. It's like I'm just exploring myself and life. I just feel कि a person should follow his or her passion also, because एक passion ही ऐसी चीज़ है जो आपको ज़िंदा रखता है profession के साथ साथ. It's like I don't do things on regular basis. It's like जब कभी मन से आया तो लिख लिया. NGOs के कुछ projects आए तो उसपे काम कर लिया. Court तो चलता ही है साथ साथ. It's like मेरी जो colleague है उसका नाम भी मैं लेना चाहूंगी, बर्जिस फिरदौस एंड देयर इज अनदर वन उमी. ये दोनों मिलके जो है मेरी मदद करते हैं, बिकॉज़ आई एम वेरी ग्लैड आई फाउंड देम, बिकॉज़ देयर आर वेरी रेयर पीपल इन लाइफ जो आपको समझते हैं, जो आपकी हेल्प करते हैं. बिकॉज ऐसा भी कभी टाइम आया है व्हेन आई एम नॉट अवेलेबल देयर, बट दे हैंडल ऑल द केसेस. सो इट्स लाइक इस तरीके से आई एम एबल टू मैनेज एवरीथिंग.
कुछ अच्छे लोगों को होना भी बहुत जरूरी है आपकी जिंदगी में, तभी जाके आपको कामयाबी मिलती है. तो ये उनमें से कुछ अच्छे लोग हैं. आई फील ब्लेस्ड, कहते हैं ना, सम पीपल आर ब्लेसिंग इन योर लाइफ. तो आई एम ब्लेस्ड टू हैव देम, बिकॉज ऑफ देम ओनली आई एम एबल टू डू सच थिंग्स, सीरियसली स्पीकिंग. बाकी हाँ, एक जील भी है, एक एन्थुसियाज्म भी है अंदर, एक जील भी है कि नहीं बैठना नहीं है, कुछ ना कुछ करना है. बिकॉज मुझे लगता है आपके पास एक ही लाइफ है, एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली ये जो एज हमारी है 20 से 30 तक की, इसमें आपके पास बहुत ज्यादा एनर्जी होती है, यू नो. सो अगर उसको हम प्रॉपर वे में यूटिलाइज करेंगे, सो वी कैन अचीव हाइट्स. और कहते हैं ना कि आपको जिंदगी में अगर कुछ अच्छा अचीव करना है, तो आपको अपना कंफर्ट जोन छोड़ना पड़ेगा. तो कंफर्ट जोन जो है वो छोड़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप अपना कंफर्ट जोन नहीं छोड़ते, यू कैन नॉट अचीव समथिंग डिफरेंट, और जो आप चाहते हैं जिंदगी में अचीव करना. बाकी जब मन करता है आई डू डांस, एनजीओ के काम जब आते हैं तब वो कर लेती हूँ, थिएटर आर्टिस्ट मैं हूँ, जब ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स आते हैं आई टेक इनिशिएटिव, मैं पार्ट लेती हूँ. और ऐसा नहीं है कि मैं अकेले लेती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि जो 10 बच्चे और हैं जिनका इंटरेस्ट है, मैं उनको भी एक वे दिखाऊं. बिकॉज देर आर वेरी रेयर पीपल जो किसी को आज के जमाने में सही राह दिखाएं, या फिर किसी और को भी ग्रो होता है देखें. तो मेरा ये मानना है कि जब आप दूसरों को खुश हो देखकर, तो ऊपर वाला अपने आप पे बरकत बरसाता है, और आपको भी जिंदगी में ऊंचाइयों तक पहुंचाता है. तो मैं नियत पे बिलीव करती हूँ, और ईमान पे. ईमान साफ होना चाहिए, नियत साफ होनी चाहिए. मैंने आपने एक बात कही दैट 20 से 30 तक का जो ये गैप है 10 ईयर्स का, इसमें इंसान की एनर्जी बहुत ज़्यादा है। बाय दैट लॉजिक आई एम देन डन विद इट बिकॉज आई एम 31, नंबर वन। एंड सेकेंड थिंग इज दैट व्हेन यू टॉक अबाउट दिस थिंग दैट इट हैज़ टू नो वन पर्सन डूइंग ऑल दिस स्टफ, इट्स एब्सोल्युटली अ लवली थिंग टू हैव। Normally people do, either they are into the books, either they are into the theater, either they are into politics, either they are into social activism, or they are into some other things. But you are blessed with everything, I mean bit of everything. You must be enjoying, and life must be an adventurous thing for you. Tell us more about this thing that the first day, I mean I guess we have had our first meeting on the clubhouse itself. You were talking, you were going absolutely ballistic on a certain issue. You also do activism on women issues. So what's it all about? It's like I mostly deal with, I already told you, I mostly, maybe I told you, I don't know whether I told or not. It's like I mostly deal with women cases only. Because I have seen so many things in life regarding women. So it's like I just wanted to fight for women rights. कहते हैं ना, जिंदगी में अगर आपको दुख देखने हो, दो जगह चले जाओ, एक कोर्ट में, एक अस्पताल. तो आपको पता चलता है कि दुनिया में कितने दुख हैं. आए दिन जब मेरे पास केसेस आते हैं वुमन के रिलेटेड, आई सी देम क्राइंग, आई सी देम डीलिंग विद सो मेनी इश्यूज. तो वो चीज जो है मुझे अंदर ही अंदर महसूस होती है, और मैं चाहती हूँ कि मैं ज्यादा से ज्यादा औरतों की मदद कर सकूं, क्योंकि यू ऑलरेडी नो इट्स अ मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी. एंड हमारे कश्मीर में, मैं आपको फ्रेंकली बताऊं, तो जब तक मैं पढ़ाई कर रही थी, तब तक मुझे ऐसा लगता था मेरे कश्मीर में तो क्राइम ही नहीं है, कुछ होगा ही नहीं, हाँ कोर्ट में क्या होने वाला है. बट जब फॉर द वेरी फर्स्ट डे ओनली मैंने कोर्ट ज्वाइन किया, जस्ट में मुझे नहीं पता था कि हमारे कश्मीर में इतने ज्यादा डोमेस्टिक वायलेंस के इश्यूज, हद से ज्यादा. व्हेन आई वाज इन जम्मू लाइक प्रीवियस मंथ ही मुझे लगता है मुझे 5-6 कॉल्स आई होंगी विद द सिमिलर केसेस, सेम डोमेस्टिक वायलेंस. तो ये सब चीजें देख के अच्छा नहीं लगता. एंड बीइंग अ वुमन, बीइंग अ गर्ल, आई कैन फील दोस थिंग्स. बिकॉज एक बहुत मुश्किल होता है एक लड़की के लिए सरवाइव करना ऐसी सोसाइटी में जहां पे लोगों का कंजर्वेटिव माइंड है. और जब एक लड़की शादी करके जाती है, वो कितनी सारी चीजें अपने साथ लेके जाती है, कितने सैक्रिफाइसेस करती है, और जब आगे से उसके साथ ऐसा हो जाए, सो मेरे ख्याल से मुझे क्या हर किसी को उसके खिलाफ स्टैंड लेना चाहिए. आई डोंट नो, बीइंग अ गर्ल इट्स लाइक आई फील दीज थिंग्स, मुझे महसूस होती हैं. तो You know मोस्टली आई what? डोंट. See, there is something that's so universal in its nature. I mean, not universal when it comes to a society as the society we have got or we are part of. Things aren't anyways in any society touching any perfection. But yes, it doesn't mean that we must be the status quo and supporting every
bad thing or everything that's so criminal in its nature or endeavor. You told me, I mean, the other day when we were having a conversation, you told me that your father is from Kashmir and your mother is from Delhi, right? Yeah. So tell us this entire blend of Kashmiri Delhi marriage. I don't know, it's an arranged marriage. I know. You told me that thing, but I'm telling you that you must be having some part of Delhi in you, some part of Kashmir in you, obviously. And Delhi is not anyways a bad place to live in, and Kashmir is not either. You know, this sort of blend, how does it work in, at home? My mother is very cool. I just love her. She's just like my best friend. And because of my mother only, because of my mother only, of course my father is a purely Kashmiri, but jab kehte hain ek lady ghar mein aati hai, waisa hi ghar ka mahol ho jata hai. Because of my mother only, my dad, jo hai, mere dad ka jo nature hai, wo bhi bahut broad-minded hai. They have always supported, like we are the only sisters. To unne har kaam mein hamesha se hume support kiya hai, because they love their daughter. What can I say in this? It's like, ठीक है, दोनों सरदार हैं, कूल है, दोनों कूल हैं, दोनों सपोर्टिव हैं, दोनों लविंग हैं, एंड हमेशा सपोर्ट किया है हर चीज को लेके. जैसे आई टोल्ड यू, आई हैव अ ट्विन सिस्टर आल्सो, शी इज इनटू एक्टिंग लाइन इटसेल्फ, सो उसको भी काफी सपोर्ट मिला है, मुझे भी काफी सपोर्ट मिलता है हर एक चीज में. एंड आई हैव नथिंग टू से ऑन दिस. अच्छा, तो इफ आई राइटली, इफ यू हैव योर नेटवर्क प्रॉपरली वर्किंग, सो टेल मी कि अब ये तो है, ये तो आपका पर्सनल एक है पर्सपेक्टिव अबाउट लाइफ एंड योर पर्सनल एंड प्रोफेशनल थिंग. मुझे ये बता दीजिए, इतना सारा एडवोकेट का काम तो इतना भारी होता है, ऑब्वियसली यू मस्ट बी डीलिंग विद एंटायर डॉक्यूमेंटेशन थिंग एंड देन डिबेटिंग थिंग्स इनटू द कोर्ट. मुझे ये बता दीजिए कि ये आर्ट कहाँ से बीच में आ गया है? आर यू एन बॉर्न आर्टिस्ट और इट जस्ट केम टू यू लेटर इन इन दिस पार्ट ऑफ योर लाइफ? आई एम अ बॉर्न आर्टिस्ट. डांस तो बचपन से ही है, इट्स नेचुरल. एक्टिंग का शौक भी था, बट लेट मी टेल यू, आई वाज ऑलवेज अ पर्सन हु हैज लिव्ड हर लाइफ फॉर अदर्स. लाइक आई हैव ऑलवेज केप्ट माई सेल्फ ऑन सेकेंड नंबर, राइट? मैंने अपने आप को कभी प्रायोरिटी नहीं दी थी जिंदगी में. तो बस 3 साल पहले थोड़ा सा होश आया, सोचा व्हाट आई एम डूइंग डूड, एज बढ़ती जा रही है. व्हेन आई विल थिंक ऑफ माय सेल्फ, सो एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, कहते ना कुछ जिंदगी में आपको सिखा के जाता है कुछ ना कुछ जिंदगी में हर एक चीज. तो कुछ ऐसा 3 साल पहले हुआ जिस चीज ने मुझे एक धक्का दिया, जिस चीज ने मुझे कहा कि बरकत ठीक है, यू डूइंग गुड विद पीपल, तुम सबका सोच रही हो, अपने अपने आप से पहले. मतलब मैं एक ऐसी इंसान हूँ, अगर मेरी खुद की टांग टूटी होगी और अगर किसी को मदद की जरूरत होगी, मैं अपनी टांग को छोड़ूंगी, पहले उसकी मदद करूंगी. आई एम लाइक दैट. और आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ, बिकॉज देर आर वेरी रेयर ह्यूमन बींग्स नाउडेज जो दूसरों का सोचते हैं, जो दूसरों की मदद करते हैं. सो एट दैट टाइम 3 साल पहले मैंने सोचा कि नहीं, नाउ आई हैव टू फोकस ऑन माई गोल्स ऑल्सो, बिकॉज यही एज है और एक ही जिंदगी मिली है. मैं लोगों की मदद जरूर करूंगी, लेकिन अब मैं उन चीजों पर भी फोकस करना स्टार्ट करूंगी जो मुझ में है कैपेबिलिटीज, बिकॉज यू नेवर नो इन विच थिंग यू शाइन वन डे. तो बस मैंने अपनी एक एक कैपेबिलिटीज को निखारना शुरू किया और वो ऐसे बिखरती गई, बिखरती गई, बिखरती गई. एक राइटर भी निकल आया, एक आर्टिस्ट भी निकल आया. राइटिंग पे तो अलग से बात होगी, फॉर नाउ ये जो थिएटर का काम है. आप एक ये बात बिफोर द व्यूअर्स ये बात कहना चाहूंगा मैं कि शी टोल्ड मी सम डेज बैक दैट she is in some tie-up with the Colors TV. Okay, what's it all about, Barkat? Yeah, पहले तो I am a theatre artist. I started my theatre career with ACT, that is Actors Creative Theatre. तो from past 2.5 years, I'm into theatre. उसके बाद I recently, like I am like कि मुझे कोई भी opportunity मिले, I grab it. जो मर्जी हो जाए. So it's like I got an opportunity recently. I gave audition and I got selected for Colors TV serial. वो जल्द ही Colors पे आने वाला है with Vineyards Films. और उस सीरियल का नाम है द स्पाई बहू. कम अगेन, कम अगेन, व्हाट्स इट? स्पाई बहू. अच्छा, स्पाई बहू. या सो आई गॉट अ रोल इन दैट फ्रॉम कश्मीर टीम. सो वी वर 3-4 पीपल फ्रॉम कश्मीर इटसेल्फ एंड हमारा शूट चला 5-6 दिन का एंड इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस. अभी इट विल रिसेंटली कम ऑन टीवी, आई गेस एंडिंग ऑफ दिस मंथ. और उसका टीजर निकल चुका है दैट आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड ऑन माय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म.
हमारे साथ भी वो चीज़ शेयर कर लेना कि ये चीज़ क्या होगी। ऑलमोस्ट मैं तो ज़्यादा ज़्यादा ये सीरियल्स नहीं देखता, बट देन अगर आप इसमें परफॉर्म कर रही है तो ऑब्वियसली आई विल बी वॉचिंग इट, बिलीव या मी ऑन डेफिनेटली दिस। श्योर ये बात भी है कि सोशल एक्टिविज्म में नाउ यू मस्ट बी गेटिंग क्वेरीज फ्रॉम पीपल, फ्रॉम वुमेन स्पेशली। तो क्या लग रहा है, वेयर एज अ सोसाइटी वी आर हेडेड टू? ऐसा क्या है कि हम कहाँ जा रहे हैं? इज देयर एन अवेयरनेस अबाउट वुमेन इशूज ऑल्सो? दैट्स इंपॉर्टेंट एंड कार्डिनल पार्ट ऑफ सोशल डेवलपमेंट। आप कहाँ पे इस चीज को लेके हैं? जैसे कि मैंने आपको बताया व्हेन आई वाज इन जम्मू मुझे 5 कॉल सेम आ गए एंड यू नो विद द सेम थिंग. मुझे लगता है कि हमारी सोसाइटी जो है ये देयर या आई एम ओनली हियर। या कैन यू कम अगेन व्हाट यू सेड लाइक व्हाट यू आस्क्ड रिलेटेड. बोलो सोशल इश्यूज को लेके यू हैव बीन वोकल इनफ एंड यू या हैव बीन एग्जैक्टली आउटस्पोकन। अब आप लॉयर भी हैं तो आपके पास ऐसे इनपुट्स आते होंगे, ऐसे केसेस आते होंगे, या आप सोशल मीडिया पे हैं एग्जैक्टली तो इश्यूज तो आते होंगे। तो कैसे, हम कहाँ जा रहे हैं एज ए सोसाइटी? इज देयर अ ग्लिमर ऑफ होप व्हेन वी टॉक अबाउट इट? हम ये बात कर रहे थे सोशल एक्टिविज्म के बारे में आपके, कि अबाउट वुमेन इश्यूज एज ए सोसाइटी हम कहाँ जा रहे हैं, मतलब इज देयर ग्लिमर ऑफ होप? क्या हम ये कह सकते हैं कि डाउन लाइन 10 साल के बाद, 20 साल के बाद कंपेरेटिवली हमारी सोसाइटी बेटर होगी? फॉर नाउ आई डोंट थिंक सो कि बेटरमेंट की ओर जा रहे हैं रिगार्डिंग टू वुमेन इश्यूज बिकॉज आपने अब रिसेंटली देखा ऐसे अटैक भी जो कश्मीर में हुआ है आज से पहले कभी हुआ नहीं है. बाकी अगर हम डोमेस्टिक वायलेंस की बात करें तो आई ऑलरेडी टोल्ड यू 99.9% आई डील विद वुमेन केसेस. सो इट्स लाइक कि बहुत ज्यादा बुरा हाल है और उसका एक रीजन मुझे ये लगता है ये है. मैं ऐसा नहीं है कि मैं किसी के रिलीजन पे पॉइंट आउट कर रही हूँ या फिर मैं किसी को ठेस पहुंचाना चाहती हूँ. मैं पहले ही माफी चाहूंगी. मुझे जो लगता है मैं अपनी बात रखना चाहूंगी कि लोग जो हैं अब रिलीजन में जो चीजें लिखी गई हैं उसको अपने तरीके से अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से मोल्ड कर रहे हैं. सपोज अगर मुस्लिम रिलीजन में लिखा है कि यू कैन मैरी ट्वाइस थ्राइस या 4 बार बिकॉज ऑफ दैट थिंग पीपल थिंक वुमेन आर ऑब्जेक्ट्स. सो वट दे कैन मैरी ट्वाइस दे कैन मैरी थ्राइस. उनको ये नहीं पता कि उसका मीनिंग क्या है उसमें प्रॉपरली दिया क्या गया है ऊपर वाले ने कहा क्या है. इफ यू कैन मैरी ट्वाइस उसमें ये भी है अगर मैं गलत हूं तो आप प्लीज मुझे ठीक कीजिएगा कि पहले आपको पहले की परमिशन लेनी है दोनों को बराबर दर्जा देना है तब जाके यू कैन मैरी ट्वाइस. इस चीज को क्या किया है लोगों ने आजकल अपने कन्वीनियंस के हिसाब से बना लिया है. अरे कोई इशू नहीं है हमारे रिलीजन में तो है 2-3 शादी कर सकते हैं. वुमेन की सफरिंग रही वहीं पे ना उससे पूछने की इजाजत है ना कुछ और. तो लाइफ किसकी खराब हुई एट लास्ट एक औरत की जिसको आपने बच्चा दे दिया है उसकी लाइफ बर्बाद हो चुकी है. मतलब रिसेंटली मेरे पास आप मानेंगे नहीं इतना दिल दुखता है इंसान का. पिछले ही मंथ सेम 5 सिमिलर केसेस आए. क्या केसेस थे व्हेन द वुमन वाज 4-5 मंथ्स प्रेग्नेंट उसको ससुराल वालों ने निकाल दिया. उसके बाद आज उसके बच्चा बेटा या बेटी व्हाट सो एवर इट इज वो 2-2 साल के हो गए हैं 3-3 साल के हो गए हैं. अब हस्बैंड इनसे कि भाई हम मुझे जी बच्चे की गार्डियनशिप दे दी जाए. जो आदमी अपनी औलाद को देखने तक नहीं आया अब उसको गार्डियनशिप चाहिए. जो अपने खून का सगा नहीं वो किसका सगा होगा. और कुछ ऐसे भी केसेस हैं जिसमें वो दूसरी शादी भी कर चुके हैं दूसरी शादी में से भी बच्चा हो चुका है. पहली वाली वैसे ही वहां पर रुल रही है पहली वाली वैसे ही वहां पर सफर कर रही है ना वो घर की रही ना वो घाट की रही. एंड यू नो कि कितना एक वुमन की सफरिंग है अपने घर पे भी रहना शादी के बाद रिश्तेदारों के ताने सुनना उनकी बातें सुनना खर्चे का पता नहीं. और सबसे बड़ी बात मुझे एक ये भी बुरी लगती है औरतों में जब आप किसी से शादी करते हैं ना अगर वो इंसान आपको कहता है कि आप अपनी नौकरी छोड़ दीजिए भाई साहब क्यों. अगर किसी को आपको पसंद करना है तो वो आपको उसी हिसाब से करे ना जैसे आप हो. जब आप रिश्ता लेके आ रहे हो आपको पता नहीं है कि लड़की की नौकरी क्या है क्या नहीं. इसका रीजन ये है गुस्सा क्यों आता है बाद में वो कोर्ट में भटकती है मेंटेनेंस लेने के लिए. अरे भाई जब तुम इंडिपेंडेंट थी वन शुड बी इंडिपेंडेंट नाउडेज लोग तरसते हैं नौकरी के लिए. आधे तो ऐसे केसेज हैं जिनमें उनको J&K बैंक में जॉब लगी हुई उन्होंने वो छोड़ दी है एंड बाद में दे आर सफरिंग वो मेंटेनेंस के पीछे रो रही है. और मेंटेनेंस क्या लगती है कोर्ट में आप मुझे बताइए 4,000, 6,000, 8,000 उसमें माँ बच्चे की जिंदगी क्या चलेगी. तो मैं तो आपके इस चैनल के थ्रू यही उन लोगों तक पहुंचाना चाहूंगी उन लेडीज तक प्लीज
अपनी नौकरी किसी के लिए मत छोड़िए, बी इंडिपेंडेंट. उल्टा जो आपका सही पार्टनर होगा वो आपको इनहेंस करेगा आपकी चीजों को, वो आपको उसके लिए आप एक इंस्पिरेशन होंगे, वो आपको और प्रोत्साहित करेगा कि नहीं आप आईएएस बन सकती हैं, आप केएस बन सकती हैं, जो एक राइट पार्टनर होगा. सो व्हाई टू लीव जॉब फॉर व्हाट. तो ये सफरिंग्स हैं जो मैं आए दिन देखती हूँ. अब एक चीज ये भी है ना इसमें, देयर इज वन इम्पोर्टेंट थिंग कि अब ये तो वही बातें हैं जो हम बहुत टाइम से करते आ रहे हैं एज पीपल, अब भी कर रहे हैं। अब शायद इसकी इंटेंसिटी ज्यादा हो बिकॉज ऑफ द सोशल मीडिया, या बिकॉज ऑफ द एक्सेस टू टेक्नोलॉजी, या बिकॉज ऑफ पीपल बीइंग मोर एजुकेटेड। तो आप इस सारी चीज में एजुकेशन का क्या रोल देख रही है? इज एजुकेशन द इम्पोर्टेंट थिंग जिसकी वजह से आपको लग रहा है कि आहिस्ता ही सही लेकिन चेंज तो आ जाए? देखो, सोसाइटी ऐसे फंक्शन करेगी कि सोशलाइजेशन प्रोसेस जब होगा तो बहुत, ये तो डायनेमिक है, ये आहिस्ता आहिस्ता सोसाइटी आपके और मेरे से डिफाइन ऐसे नहीं होगी, क्योंकि रियलिटी में, रियलिटी की मैं बात कर रहा हूँ, रियलिस्टिकली स्पीकिंग सोसाइटी के अपने कुछ बेंचमार्क्स होते हैं, अपने कुछ इंपॉर्टेंट पोल्स होते हैं, पिलर्स होते हैं, ये ऐसी। तो मैं देख रहा हूँ एज ए पर्सन, मुझे अगर लग रहा है तो मैं बोलूंगा कि इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज इन एजुकेशन होने चाहिए, एक एम्पावरमेंट होना चाहिए जिससे एक लेवल पे आहिस्ता आहिस्ता चेंज आ जाए, ताकि 5 साल के बाद, 10 साल के बाद कहीं ना कहीं ये सारी चीजें होती ही हैं। ये तो चेंज तो आएगा ही एजुकेशन के जरिए, दैट्स व्हाट आई मीन। तो एजुकेशन को आप कहाँ देख रही है? इज इट एम्पावरिंग? लाइक आप एक एम्पावर्ड लेडी है, आप एजुकेशन हासिल करके आप जॉब कर रही है, आप एक थिएटर कर रही है, आप बाकी सारी चीज़ों पे लिखती हैं, तो एजुकेशन का तो मुझे लग रहा है कि एक अनपैरेलल्ड रोल है इसमें, अगर देखा जाए उसकी तरफ। सर, अगर एजुकेशन की बात की जाए, कहते हैं ना इट्स जस्ट अ पीस ऑफ पेपर. सबसे बड़ी बात आती है मॉरल वैल्यूज. एजुकेशन तो है इम्पोर्टेंट, नो डाउट. आप ये देखिए कि आप घर में बच्चों को तरबियत क्या दे रहे हैं. मॉरल वैल्यूज बहुत बड़ी चीज होती है. मैंने ऐसे भी कोर्ट में लोग देखे हैं जो बहुत हाई फाई सोसाइटी से आते हैं, बहुत पढ़े लिखे होते हैं, इंजीनियर डॉक्टर, स्टिल उनकी वही मेंटालिटी होती है. तो मुझे नहीं लगता कि आपकी मेंटालिटी का आपके एजुकेशन से कुछ लेना देना, क्योंकि मुझे लगता है कि जिसकी चीप मेंटालिटी होगी, अगर उस इंसान को मैं कनाडा, क्या उसको मैं कहीं पे भी भेज दूंगी, उसकी मेंटालिटी वैसी की वही वैसी ही रहेगी. तो एवरीथिंग्स कम फ्रॉम हेयर. अब आप 10 डिग्रियां कर लो, लेकिन फिर भी अगर आपकी सोच घटिया है, आपके मॉरल वैल्यूज अच्छे नहीं है, तो उस 10 डिग्री का क्या फायदा. दैट वोंट प्रूव ना कि यू आर अ गुड ह्यूमन बींग, दैट वोंट प्रूव कि आप की सोच अच्छी है. हाँ, एजुकेशन ऑफ कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने कहा व्हाई टू लीव जॉब, एजुकेशन होगी तो तभी जॉब मिलेगी. बट मैं ये चीज कहना चाहूंगी कि भाई खुद पे भरोसा होना जरूरी है उन औरतों को जो ये चीजें छोड़ देती हैं, सैक्रिफाइसेस. आजकल घर का काम कौन नहीं करता, आप मुझे बताइए. औरत को तो माना ही शक्तिशाली जाता है. हम तो घर के काम भी कर लेते हैं और बाहर के भी कर लेते हैं. सो फॉर व्हाट टू लीव द जॉब. तो मुझे नहीं लगता कि एजुकेशन का किसी के मॉरल वैल्यू से या किसी के करेक्टर से लेना देना है. आपकी सोच अच्छी होनी चाहिए, आपकी घर की अपब्रिंगिंग अच्छी होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप बच्चों को सिखा क्या रहे हैं. अब अगर आज हम लड़का लड़की की ही बात करेंगे, थोड़ा सा मैं टॉपिक से हाँ आना चाहूंगी, थोड़ा सा डिविएट होके. मैंने ये चीज देखी है जहां पे लड़का लड़की होते हैं वहां पे देखा जाता है कि आपका जो बेटा है आप उसको सब कुछ लाके दे रहे हो, आप उसको ज्यादा प्रेफरेंस दे रहे हो, वो गंदी जुबान भी कर रहा है तो आप उसको रोक नहीं रहे हो. और जहां लड़की है वहां आपने उसको कुछ मतलब बराबर का बेटे के साथ इक्वली दर्जा नहीं देना, उसको समझना है कि अरे ये तो पराई है तो कल को चली जाएगी. तो इट्स एवरीथिंग कम्स फ्रॉम, कहते हैं ना बेस. बेस बहुत जरूरी है. अगर मकान की प्लंथ ही ढीला होगा तो मकान कैसे खड़ा होगा, प्लंथ सही होगा तो मकान बढ़िया चढ़ेगा. तो बेस बहुत जरूरी है. आप ये देखिए कि आप अपने घरों में बच्चों को सिखा क्या रहे हैं, बचपन से कैसी मॉरल वैल्यूज दे रहे हैं. एजुकेशन से फर्क नहीं पड़ता, वरना मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं. एजुकेशन ऑफ कोर्स एम्पावरमेंट के लिए एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट मैं अगर आपको मॉरल वैल्यूज के नजरिए से बात बताऊं तो मुझे नहीं लगता है कि एजुकेशन जो है वो किसी के अच्छे मॉरल वैल्यूज बना सकती है. या आपकी घर की, आप घर के एटमोसफेयर से, आपकी अपब्रिंगिंग से, आप बच्चों को सिखा क्या रहे हैं, उस चीज से फर्क पड़ता है. मैं नाम नहीं लेना चाहूंगी, बताना नहीं चाहूंगी, बट रिसेंटली व्हेन आई वाज इन जम्मू, आई वाज समवेयर, वहां घर पे आई यूज टू सी सिमिलर थिंग. वो लड़की बेचारी आके बोलती थी, उसका बेटा मतलब जो उसका भाई था वो गलत जबान करता था, उससे बड़ी थी, वो उसको डांटती थी, थप्पड़ लगाती थी, तो उसके घर वाले उसको थप्पड़ लगाते थे कि भाई को कुछ नहीं बोलना, लेट हिम डू वट एवर ही वॉन्ट टू डू. तो वो क्या सीख रहा है कि औरतों पर जुल्म उठाओ, मैं गंदी जुबान भी करूंगा तो मुझे क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे.
ये सब चीजें जो है ये वो ग्राउंड से ही शुरू होती हैं सर, हर चीज की जड़ होती है, तो जड़ को पहले साफ करना जरूरी है तभी जाके पौधा अच्छा उगेगा। तो आप कह रही हैं कि, या जिस चीज में मैं भी बिलीव करता हूं, कि एक माइंडसेट की जरूरत है कि जो औरत को सिर्फ औरत की नजर से ना देखे बल्कि एक इंसान की नजर से ह्यूमन देखे। बीइंग एग्जैक्टली, लाइक इफ आई हैव अ मदर एट होम, आई डोंट आई सी एज हर माय मदर, बट बैक डाउन आई आल्सो सी कि शी इज अ ह्यूमन बीइंग, शी हैज हर ओन लाइफ टू, शी हैज हर ओन ड्रीम्स टू, और जिसे उसे जीने का पूरा हक है। एज माय पेरेंट्स सी, दे सी शी इज अ डॉटर, बट वो एक ह्यूमन बीइंग है, एक लड़की है, और उसके कुछ सपने हैं जिसे उसे जीने का पूरा अधिकार। आजकल लोग क्या देखते हैं औरत को, एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट की तरह, यूज एंड थ्रो। कॉल आते हैं मुझे, मैम ऐसा ऐसा हो गया है, अब वो कह रहा है 5 लाख ले लो, खत्म करो कहानी। भाई तुम्हारी इज्जत की कीमत 5 लाख रुपए है? किसी ने तुमसे शादी की, तुमको बच्चा दे दिया और बोला 5 लाख लो रफा दफा करो, देन ही विल डू द सेम थिंग विद अनदर गर्ल। उसको तो लिबर्टी मिल गई ना भाई, मैं किसी की भी जिंदगी उजाड़ू, मैं किसी की इज्जत के साथ खेलू, तार तार करूं, उसके बाद मैं उसको 5 लाख देकर रफा दफा हो जाऊंगा। तो ये आपको देखना है कि आपको स्टैंड कैसा लेना है, आपको लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनना है या फिर आपको एक विक्टिम बनना है कि भाई मेरे साथ तो ऐसा हुआ, तुम भी ऐसा ही कॉम्प्रोमाइज करो। तो ये आपको खुद पहले समझने की जरूरत है कि आप अपने साथ कैसे ट्रीट होना चाहते हैं, देखना कि आप लोग आप लोगों को कैसे लिबर्टी दे रहे हैं कि आपसे कैसे ट्रीट करें। अगर एक बार आपके साथ गलत होता है, यू शुड टेक स्टैंड एट दैट टाइम ओनली, यू शुड नॉट वेट, देर इज नो मूवमेंट जो बनती है, आपको मूवमेंट वो बनानी पड़ती है। अगर आप एक बार गर्ल्स के खिलाफ आवाज उठाएंगे, एक बार किसी ने आप पे हाथ उठाया, उसको वापस मारो, वाई नॉट, या ऐसी कंप्लेन करो कि उसकी औकात ना हो दोबारा आप पे हाथ उठाने की, वाई। जब माँ बाप एक बेटी की शादी करते हैं, डूड शादी करते हैं, बेचते नहीं हैं। इट्स नॉट लाइक वो आपकी प्रॉपर्टी बन चुकी है, यू कैन डू एनी थिंग विद हर, यू कैन ट्रीट हर वट सो एवर यू वॉन्ट टू। तो इट्स लाइक वो चीज इंपॉर्टेंट है कि आप क्या चाहते हैं, मतलब कि किसी ने आपको कहा 5 लाख ले लो तो ठीक है, तो आप उसको क्या एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है भाई मैंने कर लिया ऐसा, तो अगली वाली के साथ भी ऐसा करना, फिर उससे अगली वाली के साथ भी, तो आप क्या प्रथा चला रहे हैं। इसमें एक चीज ये भी आती है ना बरकत, वो ये कि क्या आपके पास ऐसे कोर्ट में केसेस आते हैं, आई हैव कम अक्रॉस ऐसे भी केसेस हैं जहां पे सिचुएशन कंप्लीटली उल्टी है। वो रेयरली हो सकता है, मैं इतना नहीं मान सकता कि जितनी औरतों की इश्यूज हैं उतने ही मर्दों के हैं, लेकिन ऐसे भी केसेस आते होंगे कि, या फॉर दैट मैटर, मैं ये अगर हम ये समझते हैं कि एक माइंडसेट की प्रॉब्लम है, तो माइंडसेट इंडिविजुअल नहीं होता, माइंडसेट सोशल होता है इन इट्स नेचर। क्योंकि अगर एक मर्द औरत को सिर्फ औरत की नज़र से देख रहा है, इंसान की तरह से नज़र से नहीं देखता, वैसे ही औरत भी ऐसी है हमारे समाज में जो मर्द को बाद में उनके भी इश्यूज होते हैं कि आई वो भी टोटली लड़ते एग्री, हैं, वो भी फिर कोर्ट जाते हैं, वहाँ पे भी डिवोर्स होता है, ये सारी चीज़ें। तो आपके ऐसे कहीं केसेस आते हैं उधर कोर्ट में? यस ऐसा है मेरे पास, ज्यादा नहीं बट मेरे पास 2-3 केसेस आदमियों के भी हैं डोमेस्टिक वायलेंस के, विच आई फाइट, क्योंकि बात सिर्फ सही गलत की होती है। अब मैं इसके थ्रू एक चीज पहले क्लियर करना चाहूंगी, मोस्टली लोग फेमिनिज्म का मतलब जो है ना, फेमिनिस्ट वर्ड जो है उसको बहुत उल्टा ले लेते हैं। उनको लगता है किसी ने अगर फेमिनिज्म की बात की है, इट्स ऑल अबाउट वुमेन, इट्स नॉट अबाउट वुमेन, इट्स मीन्स की इक्वली मैन एंड वुमेन बोथ आर इक्वल, ट्रीट देम इक्वली। फेमिनिज्म नॉट समथिंग कि आप हम खाली औरतों का साथ दे रहे हैं, भाई हमने यहाँ पे बस औरतों का मोर्चा खोला हुआ है, नो, गुड एंड बैड ह्यूमन बींग्स आर एवरीवेयर, तो ये उस चीज पे होता है। बट या हाँ, मेरे पास ऐसे केसेस भी आए हैं, जैसे एक केस था जिसमें बाप ने अपने बच्चों को नहीं देखा 2.5 साल से, उसकी बच्ची 6 महीने की थी, आज वो 2.5-3 साल की हो गई, वो भी जुल्म है। मेनी वुमेन प्ले विक्टिम कार्ड, वो अपने लॉज का मिस यूज करती हैं, और ऐसी औरतों की वजह से बाकी औरतों को भी गलत माना जाता है। तो क्या हम ये कहें कि एक माइंडसेट की जरूरत है, बहुत ज्यादा शायद मर्दों को होना चाहिए क्योंकि ज्यादा केसेस तो औरतों के हैं, लेकिन ऐसी औरतें जहाँ पे ये करती हैं कि वो दे एक्ट ओवरबोर्ड और प्रॉब्लम होती है, फिर फैमिलीज डिसइंटीग्रेट हो जाती है, ऑल टुगेदर बच्चों की जिंदगी खराब हो जाती है, तो दोनों साइड से लार्जली माइंडसेट का ही प्रॉब्लम है। तो अगर आप अच्छे मॉरल्स के साथ, अच्छे अच्छे एक ये जो है एथिक्स के साथ आप बच्चों को पालना स्टार्ट कर ले, तो आगे जाके दे विल बी, या ऐसा भी कह सकते बचपन हैं से ही कि अगर मैन और वुमेन को इक्वली ट्रीट किया जाएगा, औरतों की इज्जत करना सिखाया जाएगा, अपनी बड़ी बहन छोटी बहन की इज्जत करना सिखाया जाएगा, देखो
दो एक्सट्रीम्स पे नहीं जाते, सिंस यू आर एन एडवोकेट, यू आर ए प्रोफेशनल, मैं एक रिसर्चर हूँ, मैं हालांकि मेरा मैं ज़्यादा इंटरनेशनल रिलेशंस और उसके बाद ये जो फेमिनिज्म है इन इंटरनेशनल रिलेशंस उसकी मैं देखता हूँ, उसके बाद भी मैं आई डू इंगेज इन कॉन्वर्जेशंस जहाँ पे ये सारे इशूज होते हैं, क्योंकि क्योंकि मेरा भी सोसाइटी में स्टेक है एज एन इंडिविजुअल, या कल को मेरी भी फैमिली हो सकती है, या मेरे भी पेरेंट्स हैं, मेरी भी सिस्टर्स हैं। तो डाउन द लाइन यही चीज़ है कि बोथ साइड से एक्सट्रीम्स पे नहीं जाना चाहिए जी कभी, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, और तो एक यस बैलेंस एब्सोल्युटली ट्राई करने की ज़रूरत है और इस सोसाइटी को ऐसे इवॉल्व करने की ज़रूरत है जहाँ पे मॉरल्स में बी द बेंचमार्क ऑफ दिस सोसाइटी, नॉट एक्सैक्टली दैट ए पर्सन इज ए वुमेन और ही इज अ मैन, ऐसा और नहीं मेन होना या चाहिए फ्रॉम बोथ एक्सैक्टली साइड्स, ताकि मॉरल आगे जाके एक मैनेजमेंट अच्छी करना सोसाइटी, रिलेटिवली बेटर प्लेस सोसाइटी, बेटर स्ट्रक्चर्ड सोसाइटी हमारे पास हो। तो बहरहाल ये तो बहुत ही अच्छी बात हुई, तो बहरहाल आपसे तो हमें ऐसे केसेस के बारे में भी पता चला कि होते हैं, बिकॉज यू आर टॉकिंग, यू आर हैविंग अ टच ऑन द ग्राउंड, आपको वो पता है। एक और चीज़ है आपके बारे में कि आप एक अपार्ट फ्रॉम ऑल दिस जो कि मैं कह रहा हूँ, आपने सारी चीज़ें, यू आर ब्लेस्ड इनफ, तो एक बिजनेस वुमेन भी आप हैं, तो अपने इस बिजनेस के बारे में या ब्रांड के बारे में हमें बता दीजिए, क्या क्या आप बेच रही हैं उसके थ्रू। आपने रिसर्च खतरनाक की है नहीं, आपका फेसबुक बायो कह रहा है एंड लास्टली वी हैव टॉक्ड अबाउट इट ना, सो आई कैन अंडरस्टैंड कि ये चीज़ कहाँ से आई। इट्स लाइक आई लॉस्ट माय सिस्टर 5 years बैक इन 2017 फेब 14 घर में आग लग गई एंड शी वाज नॉट एबल टू कम आउट. शी वाज 3 years एल्डर टू मी. शी वाज एमबीए. हर नेम वाज रोशनी एंड शी वाज माय सेकंड एल्डर सिस्टर. वी लॉस्ट हर. उसके बाद आई जस्ट वॉन्टेड टू स्टार्ट समथिंग ऑन हर नेम. मैं उनके नाम को जिंदा रखना चाहती हूँ हमेशा. वो तो ऐसे तो दिल में है ही हमेशा, बट मैं चाहती थी कि मैं उनके नाम पे कुछ खोलूँ. तो मैंने दो चीजें ओपन की हैं. एक हाल ही में मैंने रोशनी प्रोडक्शंस करके अपनी एक ट्रस्ट रजिस्टर की है, जिसका ऑब्जेक्ट है लोकल टैलेंट को प्रमोट करना. बिकॉज मुझे लगता है कि हमारे कश्मीर में बहुत कम है कि ऐसे लोकल टैलेंट को प्रमोट किया जाता है. लोगों को वे दिखाया जाता है कि वो अपना टैलेंट कहाँ शोकेस करें या फिर उनको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाता है. तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि मैं अकेले ग्रो नहीं होना चाहती, मैं सबको साथ लेके जाना चाहती हूँ. सो इट्स लाइक तो उनके लिए मैंने ये खोली है ताकि हम उनको प्लेटफॉर्म दे सकें. और अभी भी जितने भी कुछ भी अपॉर्चुनिटीज मुझे आती हैं तो मैं अपने उन कुछ बच्चों तक पहुंचाती हूँ जो मेरे साथ एक ग्रुप में हैं, 30-40 बच्चे. उन तक पहुंचाती हूँ कि आप फलानी जगह कोई सिंगिंग का है, कुछ हो रहा है तो आप वहां जाके ऑडिशन दे दीजिए. इट्स लाइक दैट. अभी ऊपर वाला सब ठीक रखे, कोविड की सिचुएशन ना आए फिर से, तो अप्रैल में एक इवेंट करने जा रही हूँ अपनी प्रोडक्शंस का पहला. और साथ में मैंने क्लोथिंग का खोला था ऑनलाइन 3-4 साल से, 2-2.5 साल है, जैसे 3 3 तक तो हो गए हैं. मुझे ये था कि अभी कोविड की सिचुएशन है सो आई डोंट वांट टू इन्वेस्ट बिकॉज वो बेवकूफी होगी टू बी फ्रैंक. क्योंकि क्या खाने को लोगों को पैसे नहीं है तो वेयर पीपल विल गो. इट्स लाइक अब इस साल का मेरा ये भी टारगेट है उसको ऑनलाइन से उठा के, लाइक एसेसरी एंड ऑनलाइन क्लोथिंग स्टोर. बिकॉज मुझे लगता है यहाँ पे उन चीजों की भी बहुत स्कार्सिटी है, वुमेन के रिलेटेड क्लोथिंग स्पेशली. जो चीजें बाहर मिलती हैं वो यहाँ मुश्किल हो जाता है लेना. तो आई वॉन्टेड टू ब्रिंग सम बाहर का आउटफिट हेयर फॉर पीपल. सो उसका भी मैं साल ऊपर वाले के कर्म से स्टोर करूँ. तो एक और अभी वो बात लास्ट ऑनलाइन. पे, ये कि वायर इज बरकत हेडेड टू, इन द लॉन्ग रन क्या ये ऐसा हम अज्यूम कर सकते हैं कि शी विल बी एन एक्ट्रेस और ए सीनियर एडवोकेट और फॉर दैट मैटर ए पॉलिटिशियन और समबड़ी हु इज ए सोशल एक्टिविस्ट इन द लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स, कहाँ पे देखना चाहेंगे अपने आप को? मैं अभी मुझे कुछ नहीं पता. आई वॉज ऑन एक्सप्लोरिंग स्टेज फ्रॉम पास्ट 3 years. बट हाँ, इस साल मेरा फोकस रहेगा. वेर आई सी माई सेल्फ आई डोंट नो. बीइंग अ सोशल एक्टिविस्ट और बीइंग अ गुड एडवोकेट, एट लास्ट आई जस्ट वॉन्टेड टू एंड अप बीइंग अ गुड ह्यूमन बीइंग. बिकॉज मुझे लगता है किसी भी प्रोफेशन में जाने से पहले एक अच्छा इंसान होना बहुत जरूरी है. क्योंकि अगर आप एक अच्छे इंसान हो तभी आप अपने प्रोफेशन के साथ भी इंतजार कर सकते हो. सो अ गुड ह्यूमन बीइंग टू बी फ्रैंक. नथिंग लाइक अ गुड एक्ट्रेस और अ गुड एडवोकेट. अब अच्छी इंसान होंगी तभी तो इंसाफ कर पाऊंगी. ओके, तो ये हम मान के चलेंगे कि एटलीस्ट यू हैव समथिंग टू डू टू ऑफर टू द वर्ल्ड दैट इज मार्ड विद होपलेसनेस एंड पेसिमिज्म ऑल अराउंड, आई जस्ट वॉन्टेड टू स्प्रेड काइंडनेस सिंपली. अमिड ऑल दिस क्योस एंड एनार्की इन द सोसाइटी और ऑन द सोशल लाइंस, और बी इट व्हाट इट इज,
We seriously wish you all the best for whatever the endeavors you Thank have. you. Thank you for having me. आप हमसे जुड़ गई तो इट इज सीरियसली एन ऑनर. और आप अपनी ये स्माइल ऑलवेज वेयर इट ऑन योर मेरे फेस, तो उससे टूथपेस्ट इंसान में नमक है. आपके टूथपेस्ट में नमक नहीं, वो तो हम बाद में भी डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन ये इम्पोर्टेंट है टू वियरिंग ए स्माइल डिस्पाइट ऑल दिस, हैविंग एटलीस्ट ग्राउंड एग्जैक्टली. स्माइल इज द आपका. सिंबल ऑफ काइंडनेस. स्माइल इज द सिंबल ऑफ काइंडनेस. सबसे बड़ी बात होती है ये, बहुत सारे लोग तो भूल ही चुके हैं, बिकॉज चारों तरफ जब डिप्रेशन हो, एंग्जाइटी हो, तो लोग हंसना भूल जाते हैं, जीना भूल जाते हैं. तो आप एक हमसे चीज मैं और जुड़े. कहना चाहूंगी कि दुख सुख सबकी जिंदगी में होते हैं. हम सब मुंह धो के बाहर निकलते हैं क्योंकि ये निकलना जरूरी है. तो इट्स लाइक अगर कोई अब मेरी जिंदगी देखता होगा उसको लगता होगा माय गॉड डूर शी इज सो लकी. नहीं, दुख तो उनको ये नहीं इंटरनल पता है कि ना, इसके पीछे सिर्फ हार्डशिप कितनी है, स्ट्रगल कितनी दुख इंटरनल है, स्माइल एक्सटर्नल है. चलो इनको अलग अलग करते हैं, बाहर से स्माइल रख लो, अंदर से जो भी है वो अंदर ही रख लो. नहीं ये नहीं तो ऑल आई वॉन्टेड टू से लाइक कि लोगों को होता है ना कि जो वो सोशल मीडिया पे देखते हैं दे सी ओनली दैड थिंग्स बिकॉज नो बडी पोस्ट बैड थिंग्स. आप ये मानते हैं? तो ऑल आई हाँ, वॉन्टेड टू से कि भाई दुख सुख सबकी जिंदगी में है, हमारी जिंदगी में भी है, आपकी जिंदगी में भी है. इट्स लाइक यू शुड फाइट टिल एंड क्योंकि जीना इसी का नाम है. चलिए फिर आई एंड दिस पॉडकास्ट हियर, लेकिन